खुशी तुम कॉलेज के बाद अब तुम्हें देखा है, कैसी हो तुम? आओ ना अंदर आओ। तुम ठीक हो? ऐसे इतने टाइम बाद अचानक से वो कोमल ने मुझे बताया था कि तुम्हें काम वाले की ज़रूरत है। हाँ यार, तुम लाई उठे किसी को अपने साथ? ममता, मुझे ही काम चाहिए। खुशी तुम ग्रेजुएटेड हो और तुम मेरे घर काम मांगने आई हो, ऐसा भी क्या हो गया? बस अब एक ही आखिरी बात मेरी मान ले, अपनी मन को शक्ल मत दिखाइयो कब। मेरे बेटे को तो खा गई, अब कम से कम हमारा पीछा तो छोड़ दे। जा तू यहाँ से, जा। The number you are trying to call is currently not reachable. The number you are trying to call is currently not reachable.